हेलो बच्चों, वेलकम बैक इन योर ओन चैनल अपना कॉमर्स गाइडेंस। ओके, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अ न्यू टॉपिक ऑफ पार्टनरशिप अकाउंट्स, दैट इज रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। इन दिस वी आर गोइंग टू एलोबरेट ईच एंड एवरीथिंग ऑफ दिस चैप्टर। ओके, थियोरेटिकल एंड एज वेल एज न्यूमेरिकल एस्पेक्ट ऑल्सो। सेकंड, इन दिस रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप इट मीन्स कि देयर इज चेंज इन PSR ड्यू टू एनी रीजन। ओके, व्हाट आर देयर रीजंस? फर्स्ट, चेंज इन PSR ऑफ एग्जिस्टिंग पार्टनर मींस बाय विल द पार्टनर्स दे आर गोइंग टू चेंज देयर ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। ओके, सेकंड, एडमिशन ऑफ अ पार्टनर मींस देयर इज एन एडमिशन ऑफ अ न्यू पार्टनर इन द फर्म, देयर इज नीड ऑफ चेंज इन PSR। रिटायरमेंट और डेथ ऑफ अ पार्टनर मींस a person is moving out from the partnership firm, so it is necessary to recalculate the new profit sharing ratio. And amalgamation of two or more partner firm means do se zyada firm ek saath aa gayi hai to kya hoga, hume fir se PSR change karna padega. Aur jab PSR change hoga aur business chalta rahega, isi ko hum kya bolte hain, reconstitution of partnership. Okay, aur agar business band hoga to se kya kahenge, reconstitution of firm. क्लियर? तो रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप और रिकंस्टिट्यूशन ऑफ फर्म बोथ आर डिफरेंट थिंग एंड बोथ आर इन योर सिलेबस। क्लियर? नाउ व्हाट अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नेसेसरी इन दिस केस, तो चेक कर लें 5 to 6 देयर इज कैलकुलेशन वी हैव टू कैलकुलेट। फर्स्ट, कैलकुलेशन ऑफ न्यू PSR, इट इज वेरी नेसेसरी फॉर मोस्ट कि आफ्टर दिस सिचुएशन देयर विल बी नीड ऑफ कैलकुलेशन फॉर न्यू PSR. Second, sacrificing and gaining ratio we have to calculate. If there is sacrificing partner, we have to calculate sacrificing ratio. If there is gaining for the partner, so we will calculate gaining ratio for that partner. Then treatment of goodwill. So treatment of goodwill, it is very necessary. Or accounting standard number 26 में treatment of goodwill के बारे में कहा गया है कि अगर उसका क्या money और money first में conversion हो रहा है, तो we have to calculate goodwill. But in this case, when there is admission, retirement or death, no payment for the goodwill is made and it is adjusted to partner's capital account, so it is needed to calculate the goodwill, but it is treated under the partner's capital account. Okay, next, treatment of accumulated profit and losses and reserves. Okay, so jo bhi profit form ka hai us samay tak और जो भी रिजर्व्स हैं उनका भी हमें कैलकुलेशन करना होगा, उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना होगा पार्टनर्स में। रीवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड रीअसेसमेंट ऑफ लायबिलिटीज, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज मान लीजिए कि ए और बी दो पार्टनर हैं, ठीक है, और एक लंबे समय से उन्होंने बिजनेस किया, अब एक सी को लाना चाहते हैं एज ए न्यू पार्टनर, तो उस पार्टनर को क्या करना पड़ेगा? वो जब आएगा तो क्या कराएगा? इन्वेस्टिगेशन कराएगा और उसमें क्या एसेट और लायबिलिटी का रीवैल्यूएशन होगा। तो assets revaluation and reassessment of liabilities, then the new partner will come. Same in retirement death, if it is done, तो जो outgoing partner उसके लिए क्या होगा? Again revaluation of assets or reassessment of liabilities करनी पड़ेगी। Next, adjustment of capital, it is very important कि if new partner or outgoing partner they wanted to what adjusting the capital in new PSR as per old partners. As for new partner, it depends. Or if it is necessary, so we have to adjust what capital as per the given conditions. Okay. Now we will deal each and every topic one by one. Okay. First, calculation of new PSR, sacrificing ratio and gaining ratio. Okay. So new PSR as per deal we have to calculate it. For example, if there are two partners A and B, they are sharing their profit and loss increased to 2, and now they want to admit a new partner C for equal share and their future profit will be equal. Okay, 1:1:1. So new PSR is 1:1:1 and we have to calculate sacrificing and gaining. For example, I have 100 rupees and it is distributed among me and my friend B, okay, in equal ratio, like 50-50. Okay, now we are admitting a new friend, that is C, and again we are going to calculate new ratio as equal.
okay? So what will be the share of these three people? 33.33 equally, okay? So now initially in old ratio we are what we are getting 50, and in new ratio we are getting 33.33. So what we have done? We have what sacrifice for whom? For new partner. Same. जब नया ओल्ड पार्टनर फॉर्म से जाता है रिटायरमेंट और डेथ के केस में, तो उसका शेयर कौन लेगा? ओल्ड पार्टनर्स लेंगे, ठीक है? उस कंडीशन पे क्या होगा? गेन होगा, तो उसके लिए भी क्या निकालना होगा? गेनिंग रेशियो निकालना होगा, ठीक है? सैक्रिफाइसिंग, इट इज वेरी क्लियर कि इन एडमिशन देयर इज सैक्रिफाइसिंग, ओके, वन और मोर देन वन पार्टनर, एंड इन रिटायरमेंट और डेथ इट इज गेनिंग फॉर वन और मोर पार्टनर. Okay, so for sacrificing we will use old PSR minus new PSR as formula, and in gaining ratio we will use new PSR minus old PSR. Now, next topic, accounting treatment of goodwill. Okay, so in accounting treatment of goodwill, again in admission, जो नया partner आएगा, वो उस goodwill के लिए पैसे लेके आएगा, और in retirement death जो जा रहा है उसके अपने goodwill का share उसे चाहिए होता है. Clear? लेकिन हम यहाँ पे वन बाई वन एक चीज समझा रहे हैं आपको. सबसे पहली चीज, फर्म की जो बैलेंस शीट है अगर उसमें एग्जिस्टिंग है गुडविल, तो क्या होगा? वो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में क्या होगी? डेबिट हो जाएगी. तो एंट्री क्या होगी? ऑल पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, आइदर करंट अकाउंट, ठीक है, टू गुडविल अकाउंट. क्या रखना है? ओल्ड पीएसआर में ओल्ड पार्टनर्स को उनके कैपिटल अकाउंट में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे. क्लियर? सेकेंड, वेन गुडविल इज एडजस्टेड थ्रू कैपिटल अकाउंट. Means, अभी तो goodwill का calculation हुआ है SAS 26, and now we are calculating the value of goodwill, तो it is adjusted to capital account, तो gaining partner capital account debit to sacrificing partner's capital account, it will be the general date. Next, when goodwill is raised and write off, मतलब goodwill raised भी है और write off, जब भी raised होगी, we have to write off it, okay? तो when goodwill is raised, तो goodwill account debit to partner's capital account. किस रेशियो में? ओल्ड पीएसआर में, और वापस नए पीएसआर में सेम एंट्री फॉर्म में गुडविल रेज करने की हो जाएगी, राइट ऑफ करने की. तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट टू गुडविल अकाउंट इन न्यू रेशियो. क्लियर? नाउ मूव टू नेक्स्ट टॉपिक, पॉइंट नंबर 3, अकाउंटिंग ऑफ रिजर्व्स एंड एक्युमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉस. तो फॉर्म में जब ये इवेंट होती है रिकॉन्स्टिट्यूशन की, तो पहले से वहां पे कुछ ना कुछ प्रॉफिट रिजर्व होता है, ओके? तो उसे क्या करना चाहिए? हमें ओल्ड पार्टनर में को ओल्ड रेशियो में दे देना चाहिए, ठीक? तो जो रिजर्व्स हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का बैलेंस है, क्रेडिट बैलेंस मींस प्रॉफिट, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व के एक्सेस वैल्यू, इन्हें क्या करना है? ओल्ड पार्टनर को ओल्ड पीएसआर में दे देना है, ठीक है? तो रिजर्व डेबिट, पीएल अकाउंट क्रेडिट बैलेंस डेबिट, वर्कमैन कंपनसेशन और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन अकाउंट डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट. बट अगर पहले से वहां लॉस है, मींस पीएल अकाउंट का डेबिट बैलेंस है, उस कंडीशन क्या करना होगा? पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट टू पीएल अकाउंट करना होगा. एक और चीज आपको मैंने लिखी, डिफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंसेस लाइक एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट, ओके, और डिस्काउंट अकाउंट. इन दिस केस क्या करना होगा? हमें उसे भी ओल्ड पार्टनर कैपिटल अकाउंट में डेबिट करना होगा ओल्ड पीएसआर में, ओके? नाउ मूव टू नेक्स्ट टॉपिक. अब देखिए, हम लोग जो रिजर्व्स जिनकी बात कर रहे थे, दो स्पेसिफिक रिजर्व हम लोग के कोर्स में है, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व, ओके? इनका पहले केस हम लोग स्टडी कर लें. सबसे पहली चीज क्या है? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व होता क्या? ये आप भी जानते हो, रिजर्व क्या होता है? एक स्पेसिफिक रिजर्व है, यानी इसके लिए पहले से डिसाइडेड है कि हमें इसी पर्टिकुलर आइटम में से स्पेंड करना है, जैसे वर्कमैन को कंपनसेट करने के लिए. मान लीजिए कोई ऐसी लाइबिलिटी क्रिएट होगी जिसमें वर्कमैन को कुछ पैसे देने हैं, मजदूरों को हिसाब में देना है, एनी रीजन लाइक रिट्रेंचमेंट हम कर रहे हैं, ठीक है, तो हमें पेमेंट करना होगा उसको. तो उस पैसे को कवर करने के लिए हम प्रॉफिट से एक सर्टेन अमाउंट अलग रखते हैं, और जब वो मौका आता है उस वजह से पेमेंट करते हैं. अब चूंकि पार्टनरशिप का रिकंस्टिट्यूशन है, यानी पुरानी पार्टनरशिप अब खत्म, नई पार्टनरशिप आएगी, तो वो नई लाइबिलिटी पुरानी लाइबिलिटी क्यों लेगी? इसलिए इसको राइट ऑफ करना पड़ता है, ठीक है? तो सबसे पहले हम देखते हैं इनकी कंडीशंस को. सबसे पहला है, व्हेन क्लेम अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व डज नॉट एक्सीड. मींस आपने वर्कमैन कंपनसेशन के लिए कोई क्लेम नहीं है आपके पास,
मींस मान लीजिए कि आपके पास 1 लाख रुपए था इस रिजर्व में और आपको कोई क्लेम नहीं देना है, यानी पूरा 1 लाख रुपए क्या करना है पार्टनर्स कैपिटल में दे देना है। मींस ओल्ड प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में ओल्ड पार्टनर्स को हम ये पैसा डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। एंट्री क्या होगी? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। सेकंड थिंग, व्हेन क्लेम फॉर वर्कमैन कंपनसेशन, मींस वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पर कोई क्लेम जनरेट हो रहा है, कैसा क्लेम? पहला क्या है कि व्हेन क्लेम इज इक्वल टू वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, मींस जितना पैसा रिजर्व में है उतना ही क्लेम है, तो क्या करना होगा उस रिजर्व को उस क्लेम में देने में सेटल कर दीजिए। एंट्री क्या होगी? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व डेबिट टू वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम अकाउंट, पेमेंट कर दीजिए। सेकंड कंडीशन क्या हो सकती है कि क्लेम आपका कम हो रिजर्व ज्यादा हो, तो जितना क्लेम है वो दे दीजिए, रेस्ट कैपिटल अकाउंट को भेज दीजिए, ठीक है, मींस पार्टनर को दे दीजिए। तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व टोटल अमाउंट और वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम जो क्लेम है वहां पे दे दीजिए, क्रेडिट कर दीजिए, और टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जितना पैसा बचा है आप पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर कर दीजिए, ठीक है। थर्ड केस है व्हेन क्लेम इज मोर देन WCR, मींस वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो पैसे थे उससे ज्यादा का क्लेम आपका बना है, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, जो ज्यादा पैसा क्लेम का देना है, क्लेम तो हमें करना है, पूरा सेटल करना है, क्यों? क्योंकि ये ओल्ड पार्टनरशिप का क्लेम है, ठीक है, और ओल्ड पार्टनरशिप चूंकि अब डिसॉल्व हो रही है इसलिए क्लेम तो अब सेटल करना है। तो बचा पैसा कहां से आएगा? रिवैल्यूएशन अकाउंट से आएगा। तो हम कहां से लाएंगे? वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व डेबिट, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू वर्कमैन कंपनसेशन क्लेम अकाउंट। क्लियर है? एक बार फिर से समझ लीजिए, एग्जाम्पल अमाउंट ले लीजिए, जैसे यहाँ पे क्या मैंने बताया था, वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व पे कोई क्लेम नहीं, 1 लाख रुपए, 1 लाख पूरा का पूरा आपने कैपिटल अकाउंट में ओल्ड रेशियो में दे दिया। सेकंड, क्लेम इक्वल टू WCR, अब आपका रिजर्व 1 लाख था और क्लेम भी 1 लाख है, 1 लाख रुपए क्लेम दे दीजिए। यहाँ पे सेकंड केस क्या है, क्लेम इज लेस देन WCR, आपका क्लेम कम है और रिजर्व ज्यादा है। मान लीजिए रिजर्व 1 लाख था और क्लेम 80,000 रुपए है, तो 80,000 रुपए का क्लेम आप सेटल कर दीजिए, जो बचा 20,000 रुपए वो पार्टनर को दे दीजिए उनके कैपिटल अकाउंट में ओल्ड रेशियो में, ठीक है। थर्ड थिंग है कि आपका क्लेम ज्यादा है, WCR कम है, अब 1 लाख का क्लेम है, 1 लाख का रिजर्व है और 1.5 लाख का क्लेम है, तो बचा 50,000 कौन देगा? रिवॉल्यूशन अकाउंट देगा, ठीक है, और रिवॉल्यूशन अकाउंट से बचे पैसे को लाके हम सेटल कर देंगे। क्लियर? तो दैट्स ऑल फॉर वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व। नाउ मूव टू इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व। अब इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन क्या होता है? फर्म जो होती है अपना कुछ पैसा इन्वेस्टमेंट में इन्वेस्ट करके रखती है ना, कुछ मार्केट सिक्योरिटीज में पैसे लगाती है। क्यों लगाती है? कि फर्दर उसको प्रॉफिट में कन्वर्ट कर सके, अपने वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज कर सके। लेकिन आप भी जानते हैं कि हमेशा इन्वेस्टमेंट इंक्रीज नहीं हो सकता, कभी कभी इन्वेस्टमेंट कम भी आता है, तो ऐसी कंडीशन भी हो सकती है। और चूंकि ये इन्वेस्टमेंट ओल्ड पार्टनरशिप का है, तो नई पार्टनरशिप के आने से पहले इसका भी एडजस्टमेंट हो जाना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखें कि व्हेन मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज इक्वल टू बुक वैल्यू, मींस जो बैलेंस शीट में इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है और मार्केट वैल्यू जितने वो सेटल होगा दोनों बराबर है, क्या करेंगे? पूरा का पूरा पैसा जो आया है वो पार्टनर कैपिटल को चला जाएगा। क्यों? क्योंकि देयर इज नो फ्लक्चुएशन इन इन्वेस्टमेंट, ओके, तो नो नीड यूज ऑफ रिजर्व। तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट। सेकंड, व्हेन मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज लोअर देन द बुक वैल्यू, मींस मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज लेस देन, मींस मार्केट वैल्यू क्या है इन्वेस्टमेंट की, वो बुक वैल्यू से कम आ रही है। बुक वैल्यू मान लो 1 लाख का इन्वेस्टमेंट था, मार्केट वैल्यू हुई 80,000, यानी 20,000 रुपए क्या होगा? फॉलिंग वैल्यू है। तो इस 20,000 को हमें क्या करना होगा? इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व से सेटल करना होगा, एडजस्ट करना होगा, ठीक है। तो पहला क्या बता रहा है, इफ फॉल इन वैल्यू इज लेस देन IFR, मींस आपका जो फॉल इन वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट है 20,000 है इस केस में, और इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व जो है 50,000 है, तो 20,000 रुपए आप उससे एडजस्ट कर दीजिए इन्वेस्टमेंट को, और रेस्ट आपको पार्टनर कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करना है। मीन जो पैसा टोटल है इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व उससे इन्वेस्टमेंट अकाउंट, मींस जो आपको क्लेम देना है वो दे दीजिए, और टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट जो पैसा बचा है वो पूरा पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। फिर फॉल इन वैल्यू इज इक्वल टू IFR, जितना रिजर्व
आपके पास था उतनी ही इन्वेस्टमेंट की वैल्यू डाउन हुई है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, दोनों इक्वल है तो क्या करेंगे, फ्लक्चुएशन रिजर्व डेबिट टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट। क्लियर। केस नंबर 3, व्हेन फॉल इन वैल्यू इज मोर देन आईएफआर। आपने रिजर्व रखा 20,000 और वैल्यू गिर गई 50,000, क्या होगा, बचा 30,000 जो है कौन देगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट से रहेगा। ठीक है, जैसे अभी हम लोगों ने पिछले रिजर्व देखा था, तो इन्वेस्टमेंट अकाउंट फ्लक्चुएशन रिजर्व डेबिट, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू इन्वेस्टमेंट अकाउंट। क्लियर, मींस आपका इन्वेस्टमेंट की जो वैल्यू डाउन हुई 50,000, आपका रिजर्व था 20,000, 30,000 आप रिवैल्यूएशन से देंगे। ठीक। थर्ड मेजर केस, व्हेन मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज मोर देन बुक वैल्यू। व्हेन मार्केट वैल्यू ऑफ इन्वेस्टमेंट इज मोर देन बुक वैल्यू मींस आपका इन्वेस्टमेंट था 50,000 और मार्केट में वो बिक गया 1,00,000 रुपए का, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, आपको इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पहले एंट्री करनी होगी और ओल्ड रेशियोस पैसे को डिस्ट्रीब्यूट कर देना होगा, कितना एक्सेस वैल्यू। ठीक है, और जो वैल्यू आपकी मार्केट वैल्यू है इन्वेस्टमेंट डेबिट टू रिवैल्यूएशन अकाउंट, जो इंक्रीज हुई वैल्यू रिवैल्यूएशन में ट्रांसफर हो जाएगी। ठीक है, नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड रीअसेसमेंट ऑफ लायबिलिटीज। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि मैंने आपको शुरू से ये बात बता कर रखी है कि पार्टनर्स जब भी पार्टनरशिप चेंज होगी, नया पीसीआर आएगा, तो ओल्ड पार्टनरशिप का हिसाब किताब क्लियर करना होगा, इसलिए रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स एंड रीअसेसमेंट ऑफ लायबिलिटीज भी उनमें से एक है। तो क्या हो सकता है एसेट, ध्यान दीजिए, एसेट या तो बढ़ सकती है कम हो सकती है, पहली चीज। तो अगर एसेट बढ़ गई तो क्या है, ये प्रॉफिट है, प्रॉफिट है तो रिवैल्यूएशन अकाउंट को हम लोग क्या कहते हैं, पीएल एडजस्टमेंट अकाउंट भी कहते हैं, कहां जाएगा, वहां क्रेडिट में जाएगा। ठीक है, क्योंकि प्रॉफिट है तो हम क्या एंट्री करेंगे, एसेट अकाउंट डेबिट टू रिवैल्यूएशन। ठीक, उसके बाद अगर एसेट डिक्रीज हुई है क्या करेंगे, रिवैल्यूएशन डेबिट टू एसेट कर देंगे, रिवर्स एंट्री। सेम इंक्रीज इन लायबिलिटी है तो रिवैल्यूएशन डेबिट टू लायबिलिटी, और डिक्रीज इन लायबिलिटी हुई है तो रिवर्स कर देंगे, लायबिलिटी डेबिट टू रिवैल्यूएशन अकाउंट। अब क्या होता है, अनरिकॉर्डेड एसेट और अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी। अनरिकॉर्डेड एसेट मान लीजिए कि पहले 0 थी, अब 100 रुपए हो गई, तो इंक्रीज हुई ना, तो इंक्रीज इन एसेट का ट्रीटमेंट करेंगे। देख लीजिए क्या एसेट डेबिट टू रिवैल्यूएशन, यहां भी आया अनरिकॉर्डेड एसेट टू रिवैल्यूएशन। सेम अनरिकॉर्डेड लायबिलिटी, यानी लायबिलिटी अभी तक नहीं थी, अब आ गई, बढ़ गई, तो लायबिलिटी इंक्रीज होने की एंट्री क्या, रिवैल्यूएशन टू लायबिलिटी, तो यहां भी आ गया रिवैल्यूएशन डेबिट टू अनरिकॉर्डेड लायबिलिटीज। ओके, नाउ वन मोर थिंग, लास्ट वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इन दिस रिवैल्यूएशन अकाउंट, कि जो भी बैलेंस आएगा उसे हम कहां भेजेंगे, पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट भेजेंगे, किस रेशियो में, ओल्ड पीएसआर में। ठीक है, नाउ मूव टू नेक्स्ट टॉपिक। अब इस रिवैल्यूएशन में हम देखेंगे कि जो एक्सपेंसेस हम करते हैं उसका ट्रीटमेंट क्या होता है। रिवैल्यूएशन जो भी कराएगा वो एक्सपर्ट होगा उस फील्ड का, उसको कुछ ना कुछ रिमुनरेशन देनी होगी या उसके कुछ अपने एक्सपेंस होंगे, तो उनके ट्रीटमेंट में तीन तरह का केस सामने आता है। सबसे पहला कि पार्टनर ने उसको खुद पेमेंट किया है, किसी पार्टनर ने खुद उसको पेमेंट किया है, उसका कंडीशन क्या होगा, रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू दैट पार्टनर कैपिटल अकाउंट, जो भी पार्टनर कंसर्न पार्टनर है उसके नाम से जाएगा। दूसरा है कि व्हेन एक्सपेंसेस आर पेड बाय फर्म, यानी जो पैसे खर्च हुए फर्म ने उसका पेमेंट किया, तो रिवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू बैंक, वेरी सिंपल। थर्ड एक और केस कि किया तो पार्टनर ने लेकिन उसका पैसा कौन देगा, फर्म देगा। व्हेन एक्सपेंसेस आर पेड बाय पार्टनर एंड बॉर्न बाय फर्म, उस कंडीशन में क्या होगा, कंसर्न पार्टनर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। क्लियर, वेरी इजी। अब देखिए हम लोग लास्ट टॉपिक पे आ रहे हैं, एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल। एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल मींस जब नई फर्म आएगी, मतलब नई पार्टनरशिप आएगी, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि कैपिटल एडजस्टमेंट भी हो सकता है अगर चाहे तो पार्टनर, है ना। वो कैसे हो सकता है कि या तो नया पार्टनर जो आया उसकी कैपिटल के हिसाब से हम नई कैपिटल डिसाइड कर लें, या ओल्ड पार्टनर कैपिटल के हिसाब से नई कैपिटल एडजस्ट कर लें। मान लीजिए कि नया पार्टनर 20,000 रुपये ले आया 1/4 शेयर के लिए, ठीक है, कैपिटल में उसका 1/4 शेयर होगा और वो टोटल कैपिटल लाया अपनी 20,000 रुपये, तो फर्म की टोटल कैपिटल कितनी होगी, 20,000 × 4 80,000 रुपये। तो अब नई कैपिटल कितनी होगी, 80,000, और वो कैसे बटेगी न्यू पीएसआर में। अब मान लीजिए किसी का शॉर्टेज पार्ट आए तो फिर से कैपिटल आएगा बैंक अकाउंट डेबिट टू पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, और किसी की पहले से ज्यादा कैपिटल हुई है उस कंडीशन पर तो कंसर्न पार्टनर कैपिटल अकाउंट डेबिट टू बैंक अकाउंट। नेक्स्ट थिंग,
प्रिपरेशन ऑफ बैलेंस शीट। जब भी हम रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप करते हैं तो फर्म अपनी नई बैलेंस शीट बनाएगा, मींस जो नई पार्टनरशिप है उसकी ओपनिंग बैलेंस शीट बनेगी। हमेशा ध्यान रखेंगे कि जो भी नई बैलेंस शीट बनेगी वो सारे एडजस्टमेंट्स को एक साथ करने के बाद होगी। मींस जब भी एसेट्स और लायबिलिटी का ट्रीटमेंट करेंगे उसमें हम क्या करेंगे, उसमें हम एसेट्स और लायबिलिटी के ट्रीटमेंट में हम रिवैल्यूएशन अकाउंट में जो रिवैल्यूएशन किया है उसको हमेशा पूरी तरह से ध्यान रखेंगे और उसके साथ रखेंगे। मान लीजिए एसेट 10% कम हुई, 1,00,000 रुपए थी एसेट, तो 10% कम हो गई कितनी, 90,000, तो नई बैलेंस शीट में 90,000 के साथ जाएगी। दूसरी चीज, जो कैपिटल है वो कैपिटल अकाउंट के बैलेंस के हिसाब से जाएगी। जो रहा आपका फाइनल कैपिटल अकाउंट बनेगा उसका जो भी क्लोजिंग बैलेंस आएगा नई बैलेंस शीट में वो ओपनिंग बैलेंस शीट में वो ट्रांसफर होगा। ठीक है, तो दिस इज व्हाट चेंज इन पीएसआर, और यू कैन से इट इज रिकंस्टिट्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। और आगे के जो तीन स्पेसिफिक चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, एडमिशन, रिटायरमेंट एंड डेथ, ठीक है, वो तीनों में हमको इस पॉलिसी को पूरा 1 by 1 अडॉप्ट करना है और इसका न्यूमेरिकल्स हम एडमिशन ऑफ पार्टनरशिप के साथ 1 by 1 आपको करके दिखाते चलेंगे और उसको हम लोग अडॉप्ट करते चलेंगे। ओके, तो प्लीज बिफोर स्टार्टिंग एडमिशन ऑफ पार्टनर्स पार्टनर वी हैव टू लर्न ईच एंड एवरीथिंग ऑफ दिस चैप्टर। तो प्लीज गो थ्रू दिस वीडियो 1 time, 2 time, 3 time एंड 1 or 2 days आफ्टर वी विल स्टार्ट एडमिशन ऑफ पार्टनर इन पार्टनरशिप फॉर्म। ओके, दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू सो मच।